students, class 10 especially, in the e-learning classes of St. Michael's Academy. Now, in the previous video, we have discussed and verified some very important formula related to circle. We have also gone through the basic definitions of the part of a circle. Those are the sector, segment, and also we have derived the formula of those sector, segment, and area of circle and circle versus of circle. So we are going to start. I am going to take the very first exercise, that is exercise 12.1 from NCERT. NCERT exercise 12.1. Now question number 1 tells us that the radii of two circles are 19 cm and 9 cm. Plural of radius is radii. Plural of nucleus is nuclei. Nucleus padhte hai na. Plural of syllabus is sylvi. Syllabus padhte hai na. S-Y-L-L-B-U-S. Plural kya ho jayega? I. Sylvi laga dijiyega. I laga dijiyega. Jaise nucleus mein nuclei. Radius ka plural? Radii. Then you have given the R1 is equal to 19 cm and R2 is equal to 9 cm. The radius of the two circles are, radii of two circles are 19 and 9 cm. Find the radius of the circle which has the circumference equal to the sum of the circumference of two circles. Which means, according to the condition of the question, that circumference of the bigger circle which is joined by the adding the circumference of these two circles. मतलब हम एक circle, एक circumference लिए 19 cm radius का, एक लिए 9 cm. दोनों के धागा को जोड़ दिए और एक फिर बड़ा circle बना है. उस बड़े circle का क्या find out करना है बच्चों? Radius. Radius find out करना है. So according to condition that C is equal to C1 plus C2. C stand for circumference. We assume that the radius of the largest circle, which is a combination of the circumference of both the circle, is R. Radius is R. Pi 2 pi R is equal to 2 pi R1 plus 2 pi R2. समझ आएगा बेसिक कॉन्सेप्ट और बोलते इसके सर्कमफेरेंस और इसके सर्कमफेरेंस को जोड़कर एक बड़ा वाला सर्कमफेरेंस बनाया तो इसका रेडियस हमको फाइंड आउट करना है. तो चलिए 2 पाई आर, अब यहां से 2 पाई हमने कॉमन ले लिया तो क्या हो गया R1 प्लस 2 पाई कैंसिल. सो R इज इक्वल टू R1 प्लस R2 19 प्लस 9 दैट इज इक्वल टू 28. आएगा 1 मार्क्स या 2 मार्क्स क्वेश्चन. आगे समझे कुछ बच्चे क्या करेंगे, इसको पूरा सॉल्व करेंगे, फिर इसको पूरा सॉल्व करेंगे, फिर दोनों को ऐड करेंगे, फिर रेडियस निकालेंगे. तो अब हमको अगर छावनी जाना है तो पहले हम मनोहर प्लेन जाएंगे जी, डायरेक्ट ही चले जाएंगे. चलिए क्वेश्चन नंबर 2. The radii of two circles are 8 and 6 cm respectively. Find the radius of the circle having area equal to the sum of the areas of two circles. So this question was related to circumference and question number 2 is related to the area. Which means according to the condition of question, A is equal to A1 plus A2. Then what is the formula of area of circle? Pi r square. We assume that the area of the larger circle, which is the combination of two smaller circles, has radius capital R. That is equal to pi R1 square plus pi R2 square. So, pi R square is equal to pi common R1 square plus R2 square. Pi to pi cancel. R square. The radii are given 8 cm and 6 cm. क्या हो जाएगा 8 स्क्वायर प्लस 6 स्क्वायर. 8 स्क्वायर इज इक्वल टू 6 स्क्वायर 36. सो R स्क्वायर इज इक्वल टू 100. दैट इज इक्वल टू 10 स्क्वायर. सो R इज इक्वल टू 10 सेंटीमीटर.
अच्छा आप देखिए, आप लोग में से बहुत से बच्चों के घर में डार्ट होगा, शूटिंग डार्ट खेल, छोटे भाई आप लोग या छोटी बहन लोग खेलते होंगे, ऐसे बंदूक से मारते हो तो उसमें पॉइंट लिखा रहता है, देखे है ना, और वो अलग अलग कलर से शेड रहता है। वही क्वेश्चन है यहाँ का, क्वेश्चन नंबर 3। चलिए मैं इसमें फिगर बहुत डार्क है, क्लियर नहीं, मैं कोशिश करता हूँ। कोई दूसरा बच्चा बंदूक दे दो बेटा। ये गोल्ड कलर, ये गोल्ड है, ठीक है ना, उसके बाद यह है, उसके बाद वाला रेंज दिया हमारा रेड, उसके बाद वाला रेंज दिया है ब्लू, उसके बाद वाला रेंज दिया है ब्लैक, और सबसे ऊपर वाला रेंज दिया है हमारा व्हाइट। दिस इज द शूटिंग टारगेट। This figure depicts an archery target marked in 5 scoring regions as gold, red, blue, black and white. From the center or what's as gold, red, blue, black and white. The diameter of the region representing gold is 21 cm. ये कितना हमारा बच्चों? 21. Diameter is equal to 21 cm. And the other bands is 10.5 centimeter wide. Means each of the width of the band is what? 10.5 centimeter. Find the area of each of the 5 scoring region. Ab dekhiye. It is very easy to find this area of the scoring region of gold. Why? Because it is in the form of a circle. Whereas the area of the region of blue, black, red, blue, black and white, they are in the form of ring. Very good, they are in the form of ring. I'm very happy that some students are updated. What is the meaning of ring? Ring, aap angli dekhoge, ye ho gaya hamara ring. So what is the area of ring? Pi r square. Area of ring is equal to pi common, bigger radius minus smaller. This is the basic concept of this question. एरिया ऑफ गोल्ड क्या हो जाएगा हमारा, एरिया ऑफ गोल्ड रीजन दैट इज इक्वल टू पाई आर स्क्वायर। यहां आर कितना हो जाएगा हमारा, 21 अपॉन 2 दैट इज इक्वल टू 10.5 सेंटीमीटर। अब मान लो हम लिखेंगे एरिया ऑफ रेड रीजन, एरिया ऑफ रेड रीजन ये हो जाएगा एरिया ऑफ रेड सर्कल माइनस एरिया ऑफ गोल्ड सर्कल, ये जगह पाई इनटू रेडियस ऑफ विच सर्कल, रेड सर्कल, रेडियस ऑफ रेड सर्कल माइनस रेडियस ऑफ गोल्ड सर्कल। अब देखिए रेडियस ऑफ रेड सर्कल क्या हो जाएगा, इस 10.5 में यहां से 10.5 हुआ, ये 10.5 छूट गया, 21 हो गया, तो क्या हो जाएगा पाई 21 स्क्वायर माइनस 10.5 होल स्क्वायर। इसी तरह से आप बढ़ते चले जाओगे, तो व्हाट विल बी द रेडियस ऑफ ब्लू, दैट इज इक्वल टू 21 प्लस 10.5, तो क्या हो जाएगा 31.5 स्क्वायर माइनस 21 स्क्वायर। आगे रेड का बोलना है बेटा, रेड का ये इसका 10.5 हो गया, और इसका विड्थ कितना है 10.5 है, तो जो बड़ा वाला सर्कल बना रेड का, ये गोल्ड का 10.5 था, अब विड्थ कितना है 10.5, ये दोनों मिलकर कितना हो गया, गॉट इट। तो इस तरह से आप क्वेश्चन सॉल्व कर लोगे। चलिए इसके बाद जो दो क्वेश्चन है वो बोर्ड एग्जाम में आए हुए हैं, मैं इसको एक्सप्लेन कर दूंगा, बहुत ही आसान क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 4 साल करा देंगे। The wheels of a car are the diameter of 80 cm. The wheels of the car of a diameter is 80 cm. How many complete revolutions does car wheel makes in 10 minutes when the car is traveling at a speed of 66 km per hour?
अच्छा आप में से कोई भी बच्ची वो कोई बैंगल पहनी है या जो लड़का लोग छिपा के ऐसा कुछ पहना है तुम्हारे वो क्या बोलते हैं कड़ा कड़ा बोलते हो ना देखो इसको मैं एक एक्टिविटी से आपको समझाता हूँ देखिए ये हो गया आप समझ लीजिए व्हील ऑफ द कार डायमीटर 80 सेंटीमीटर डायमीटर से कितना मान लिया 80 सेंटीमीटर अब देखिए इस कार को मैं इस पॉइंट से चलाता हूं यहां से शुरू किया मैं इसका डायमीटर कितना है 80 सेंटीमीटर अब यहां से ही चलना शुरू किया और फिर अपने पॉइंट पर आकर रुक गया यहां पर इसने क्या कवर किया विच डिस्टेंस वो डिस्टेंस कितने के बराबर हुआ वो डिस्टेंस इसके सर्कमफेरेंस के बराबर आर यू गेटिंग सपोज आई स्टार्ट द रोटेटिंग दिस सपोज दिस कड़ा रिप्रेजेंट द कार व्हील रिप्रेजेंट आई स्टार्ट फ्रॉम दिस पॉइंट एंड अगेन कम टू एंड एट दिस द सेम पॉइंट देन दिस डिस्टेंस ऑफ दिस डिस्टेंस बाय दिस व्हील और बाय दिस सर्कल हैज बीन कवर्ड बाय इट्स सर्कमफेरेंस ओके Are you getting that? How can find the relation between distance and the circumference? Distance and circumference से कैसे relation निकालेंगे? अब यहाँ क्या दिया है बच्चों? Diameter is given 80 centimeters. So circumference is equal to pi into d. That is equal to 80 pi centimeter. Then 80 pi centimeter. This distance has been covered by that car wheel. In how many revolution? One revolution. एक बार वो जब घुमा, एक बार वो चक्का जब घुमा, तो उसने कितना डिस्टेंस कवर किया? 85. ये समझ आ गया? अब इसमें दे रहा है कि 10 मिनट में वो कार कितना बार वो चक्का घूमेगा? अगर उसका स्पीड कितना है? 66 किलोमीटर पर आवर. स्पीड इज गिवन 66 किलोमीटर पर आवर. टाइम कितना हमारा 10 मिनट इसको आवर में चेंज करेंगे तो कितना हो जाएगा 10 अपॉन 60 आवर सो डिस्टेंस कितना हो जाएगा हमारा स्पीड इनटू टाइम स्पीड कितना होता है बच्चों 66 इनटू 1 अपॉन 6 ये कितना है हमारा 10 किलोमीटर अब इस 10 किलोमीटर को सेंटीमीटर में बताएंगे तो कितने जीरो लगाने पड़ेंगे किलो से सॉरी ये 66 हो गया ये हो जाएगा 11 किलोमीटर को सेंटीमीटर बनाएंगे तो कितना जीरो लगाएंगे किलो से हेक्टो हेक्टो से डेका डेका से मीटर मीटर से डेसी डेसी से सेंटी कितने जीरो लगाने पड़ेंगे 5 1 2 3 4 5 सेंटीमीटर दिस इज द डिस्टेंस अब देखिए यूनिटरी मेथड में अप्लाई करूंगा This distance has been covered by how many revolution? हमको क्या find out करना है? Number of revolution. क्या लिखेंगे? Since 80 pi centimeter covered in one revolution. So one pi centimeter covered in one upon 80 pi. कितना distance? 11 के बाद कितने जीरो 1 2 3 4 5 सेंटीमीटर कवरिंग 1 अपॉन 80 इंटू ये क्या हो जाएगा 22 हो जाएगा 22 अपॉन 7 7 कहां चलाया ऊपर चलाया और हो जाएगा 1 2 3 4 5 अब देखो 11 बन जा 11 1 2 3 4 5 11 टू जा 22 जीरो से जीरो काटो एट से काटो एट वन जा एट कितना बचा टू एंड जीरो एट टू जा 64 एट फाइव जा 14 जीरो अब इसे टू से काटो दो चार 12 दो चार दो बचे 10 ये कितना हो गया 7 × 625 तो सात बचे 35 सात दो 14 और 3 17 चक 42 और एक कितना चक्कर लगेगा 4375 चक्कर जब वो लगाएगा
तो कितना 10 मीटर पे उतने डिस्टेंस को कितना ये हो जाएगा 100, इतना डिस्टेंस वो कवर करेगा, 11 किलोमीटर का डिस्टेंस वो कवर कर रहा है, ठीक है। तो इसके बाद कल मैं जब आपको कंबाइंड क्लास दूंगा, बचपन में ऐसे पढ़ाया जाता था कि किलो, हेक्टो, डेका, मीटर, डेसी और उसके बाद ये क्या हो गया हमारा सेंटीमीटर। तो दिस इज द बिगर यूनिट, दिस इज द स्मॉलर यूनिट। इसमें कितने का डिफरेंस होता है? 10 का डिफरेंस होता है। 1 किलोमीटर इज इक्वल टू 10 हेक्टोमीटर, 1 हेक्टोमीटर इज इक्वल टू 10 डेकामीटर। अब किलोमीटर से हमको कहां जाना है? सेंटीमीटर में। तो कितने जीरो लगाने पड़ेंगे? 1, 2, 3, 4 and 5। आप कहते हैं ना 1 किलोमीटर इज इक्वल टू 1000 मीटर बोलते हो आप, तो कितने स्टेप है? 1, 2, 3, 3 जीरो लगाए। अब किलोमीटर से आपको कहां जाना था? तो कितने जीरो लगाएंगे? 5। आप क्वेश्चन पूछ सकते हैं बेटा, ठीक है ना, बट रिलेटेड टू द टॉपिक। सो दिस एक्सरसाइज 12.1 हैज बीन क्लियर टू यू माय डियर स्टूडेंट, प्लीज नोट इट डाउन कंप्लीटली। इफ यू हैव एनी डाउट फ्रॉम अदर बुक्स क्वेश्चंस फ्रॉम आरएस अग्रवाल, आरडी शर्मा और एनी अदर बुक रिलेटेड टू दिस टॉपिक, यू आर फ्री टू आस्क, बट प्लीज प्रैक्टिस इट इन योर होमवर्क कॉपी एंड नोट इट डाउन। थैंक यू वेरी मच।